जनवरी 2025 में 5 मरला सिंगल स्टोरी ग्रे स्ट्रक्चर घर बनाने के लिए ईंटें 40,000, सीमेंट 450 बैग, रेत 1800 क्यूबिक फुट, बजरी 1300 क्यूबिक फुट और स्टील 2000 केजी चाहिए होगा। इसी तरह सैनिटरी और बिजली के पाइप का खर्चा, भर्ती का खर्चा, दरवाजों की चौकाट वगैरह का खर्चा और ठेकेदार की मुकम्मल मजदूरी शामिल की जाए तो टोटल खर्चा 38 लाख रुपए तक आएगा। अगर आप रावलपिंडी इस्लामाबाद के क्रेडिबल हाउसिंग प्रोजेक्ट्स या पंजाब के फर्स्ट ड्राइव थ्रू मॉल ब्रॉडवे जिलम के हवाले से किसी भी किस्म की मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें।